ये आज सुबह 2 बजे से ये पुली मोटरवे इंटरचेंज से जो है ना जलालपुर से मुल्तान की चढ़ती हुई तरफ ये पुली नीचे से खुल गई है। और यहाँ पे कोई इंतजामिया का बंदा, कोई रजाकार, कोई लोग नहीं पहुँचे। ये इस साइड से ये पुली के अंदर से पानी दाखिल हो गया है। यहाँ से ये मिट्टी डाली गई थी, लेकिन ये मिट्टी जो है ना नाकाफ़ी है और यहाँ से पानी गुजर गया है। जो पानी अब जो है ना ये जलालपुर शहर को भी नुकसान दे सकता है। दोस्तों से गुजारिश है कि ये ट्रैक्टर ट्राली वाले को कहें कि यहाँ पे मिट्टी डालें।